दोस्तों इस वीडियो को जरा गौर से देखिए। एक ट्रक ड्राइवर को तपते हुए रेगिस्तान में कुछ प्यासे ऊंट नजर आते हैं, तो वो उन ऊँटों को पानी पिला देता है। पानी को देखकर ये ऊँट कितना खुश हो जाते हैं। जरा सोचिए इन प्यासे ऊँटों ने उस ट्रक। दोस्तों इस वीडियो को जरा गौर से देखिए। एक ट्रक ड्राइवर को तपते हुए रेगिस्तान में कुछ प्यासे ऊँट नजर आते हैं, तो वो उन ऊँटों को पानी पिला देता है। पानी को देखकर ये ऊँट कितना खुश हो जाते हैं। जरा सोचिए इन प्यासे ऊँटों ने